क्या हाल है भाई? ठीक हो? तबीयत से ठीक है थोड़ी? आओ तुम 5000 मिला भी आज खाले छाले खड़े सजाद भाई, क्या हाल है थोड़े? तबीयत से ठीक है और घर बार अमन है? आज किदे लगे पाए खाले पैर शारी भरे खले क्या कर रहे हो आज? अच्छा अच्छा अच्छा, ये केड़ा बेमौसम दान आ गया थोड़ा? अच्छा राय नु ठीक हो गया और अच्छा अच्छा ये नु के अच्छा डोर है अच्छा अच्छा डोर है कन्नड़ डोर है अच्छा ठीक है अच्छा अच्छा ये रोला भी है अच्छा मैं सुने ये आशिकी है बड़ा इश्क अच्छा अच्छा ये ठीक है जी अच्छा ये अमीन है जी मेहरबानी जी और मेहरबानी भाईजान साहब ने ठीक है जी मेहरबानी इंटरव्यू दिता अपना बड़ी मेहरबानी।